सत श्री अकाल फ्रेंड्स, मैं सरबजीत कौर तुहाडा सब दा स्वागत है साडे चैनल पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री जिस विच अज मैं तुहानूं सिखा रही हूँ सूजी दे मालपुड़े। सूजी दे मालपुड़े बनाने वास्ते काफ़ी डिमांड आ रही सी ते मालपुड़े मैं पहले भी पाए हो रहे उन्हां दे लिंक भी मैं तुहानूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स विच दे दांगी। ते आओ वेखिए कि मैं मालपुड़े वधिया ते ईजी वे च किस तरह बनावांगी। एक कटोरी मैं सूजी लै रही हां, बारीक सूजी है, जे तुहाडे कोल मोटी सूजी होए ते तुसीं इहनूं ब्लेंड कर लेना। 2 चम्मच मैं मिल्क पाउडर लै रही हूँ। मिल्क पाउडर नाल जिहड़ा टेस्ट बहुत वधिया आंदा है। 3 चम्मच मैं मैदा लै रही हूँ। चुटकी को मैं छोटी इलायची पाउडर लै रही हूँ। थोड़ी जी मैं सौंफ लवांगी क्योंकि सौंफ ते जिहड़ी इलायची ना हुंदा टेस्ट बहुत ज़्यादा वध जाता है। उस तो बाद चीनी पावांगी मैं। आधी कोली मैं चीनी दी लै रही हूँ। पहले इन्होंने सारे मैं मिक्स कर लाँगी अच्छी तरह। देखते हैं ये बाइंडिंग भी बहुत वधिया आएगी। जो सारा समान पाया मैदे नाल ते मिल्क पाउडर दे नाल ते टेस्ट में भी फर्क आ जाता है। हुण सारा समान जो मिक्स हो गया। आधा चम्मच मैं बेकिंग पाउडर लै रही हूँ। बेकिंग पाउडर नाल की हो जाएगा, अच्छी तरह जोड़े पूड़े ने अपने फुल जाते हैं। इन्हूं भी मैं मिक्स कर लाँगी। ये हुण मलाई पावांगी मैं। 2 वड्डे चम्मच मैं मलाई दे लेने। जे तुहाडे कोल मलाई ना होए तो तुसीं फ्रैश क्रीम का यूज़ कर सकते हो। ते दुध ना मैं इहनूं घोल लाँगी। हुण मैं थोड़ी देर फुलन वास्ते रख देंगी क्योंकि सूजी जी फुलती है। 5-10 मिनट इनू एवं रेस्ट रख देंगी। और कढ़ाई में मैं तेल पा देंगी क्योंकि मालपुड़े जो होंगे वो डीप फ्राई होंगे ने। तेल नूं अच्छी तरह गर्म होने देवांगे। सूजी फुल चुकी है, देखो एवं होना चाहिए। जे तुहानूं लगे कि तुहाडा सूजी का मालपुड़ा खिलरदा पिया तो तुसीं उहदे विच आटा या मैदा होर भी मिक्स कर सकते हो। ठीक है, बिल्कुल एवं दा रखना है, ना ज़्यादा गाढ़ा तो ना ज़्यादा पतला। ठीक है, इन्हों आराम नाल पलटना है। एक बार फिर आप सेक लाँगे करके कि अंदर किधर कच्चा ना रह गया। क्योंकि जो मालपुड़े ना सूजी के जो मालपुड़े बनने बहुत औखे ने तो यह जोड़े ना विचों कच्चे रह जाते हैं थोड़े, इस करके इन्हों एवं दब के उत्तों
दब के तो फिर इनू सेक लेना दोबारा। ठीक है, हम जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा इन्हू चंगी तरह मैं करके तो चाशनी मैं पहले बनाई हुई है। जी मेरी मालपुड़े की पहली वीडियो वो मैं चाशनी बनानी भी दसी हुई है, वह लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पा दूँगी, और तुम देख लेना। ठीक है, एवं इन्हों तेल बिल्कुल निकल जाना चाहिए। ज़्यादा ला लेंगे। हुण मेरे मालपुड़े बन के बिल्कुल तैयार ने, ते एक खा के खाएगा। लो जी, चीजी करके खाओ। ठीक बनिया। ओ नीचे तरी, नीचे तरी, नीचे तरी, नीचे तरी। ले ले दादू तो छू लो। पूरा कर। एक कम दे। क्या बने? सरदार जी तुझे दसो ठीक बने? कैसे बने? ठीक है बने? कैसे बने? सरदार जी ठीक बने? वो मैं पानी कर दी। पुप्पी जी मालपुड़े मार दो। हाँ का मालपुड़े खाते? जे तुहानू मेरी वीडियो पसंद आई है लाइक करो, शेयर करो, नाले कमेंट करो। कमेंट करके मैं जरूर दसना कि जो तुम मालपुड़े सूजी दे मेरे स्टाइल नाल घरे ट्राई किए तो किस तरह के बने, तो घर वाले किन्ने पसंद आए। ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ व्यूअर हाले तक मैंने व्यू ही दे रहे हैं, मैं उन्होंने दोबारा रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ तुम मेरे चैनल में जरूर सबसक्राइब करो, नाले बैल आइकन में प्रेस करो ताकि नवी वीडियो का नोटिफिकेशन तुहानू मिल सके। तो वीडियो में लाइक जरूर करा करो, शेयर जरूर कर दिया करो व्हाट्सएप से, फेसबुक से, तो इंस्टाग्राम पर भी शेयर करा करो, क्योंकि इंस्टाग्राम पर भी मैं अपना अकाउंट बना लिया पंजाबी विलेज फूड फैक्ट्री के नाम तो जल्दी से जल्दी मैंने मैसेज भी करा करो, नाले ये भी दसिया करो कि तुम नैक्सट वीडियो कि देखना चाहते हो, कि रेसिपी तुहानू जल्दी ज़्यादा पसंद आएगी, तो जिहदे नाल मेरा जिहड़ा चैनल है वध तो वध रैंकिंग चल सके। सत श्री अकाल, मैं एकम सिंह खोखर, गुरजोत सिंह खोखर नाले तुहानू सारिआं नूं कहना मेरे चैनल नूं जरूर सबसक्राइब करो। लव यू, bye bye, bye bye।